अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये सेट ख़रीदा है हमने खोखे समेत 800 रुपये पार में। ये देखें कितने खूबसूरत कबूतर हैं। सारे तकरीबन सारे ही लड़ने वाले हैं। ये अभी अभी ख़रीदा है नया। ये देखें कितने अच्छे फाइटर हैं, कितने अच्छे खूबसूरत कबूतर हैं ये। पहले ये छत पे रखते थे, आज इन्होंने ये ख़रीदा है खोखा। ये कहीं भी रख कर लड़ा सकते हैं, खेतों में, रास्ते पे, कहीं भी खड़ा कर इनको लड़ाया जा सकता है। ये देखें जोगी कबूतर है, ये चीड़ा है। माशाल्लाह सारे यंग और ख़ूबसूरत कबूतर हैं। मुख्तलिफ हैं, कलर रंगदार भी हैं, पिशोरी भी हैं, दूसरे भूरे भी हैं। हर तरह का कबूतर है, खूबसूरत कबूतर हैं सारे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारा चैनल फॉलो करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। भाई ने ख़रीदे हैं, मैंने समझा कि इनका एक क्यों ना एक व्लॉग ही बना दिया जाए, आप लोगों को भी दिखा दें कि कैसे हैं। आपने बताना है हमें। ये देखें सारे यंग कबूतर हैं माशाल्लाह। ये भी देखें, ये देखें कितना खूबसूरत कबूतर है। इनके कलर देखें। ये देखें, ये गागरा है, ये पिशोरिया है, ये भी गागरा है, ये जोगी है।